साई चरित्र की गोवी मुझे बहुत अच्छी लगती है। बरी वाइट क्रिया सारी, बरी वाइट क्रिया सारी, ईश्वर तेथी सा सूत्र धारी। बरी वाइट क्रिया सारी यानी सारी की सारी जो क्रिया है, अगर बुरी है या अच्छी है, अच्छी भली बुरी जैसी भी है, बरी वाइट, बरी यानी अच्छी, वाइट यानी बुरी, बरी वाइट क्रिया सारी, सारी यानी ऑल, बरी वाइट क्रिया सारी ईश्वर तेथी सा सूत्रधारी। जो भगवान है वही सूत्रधार होता है। बरी वाइट क्रिया सारी ईश्वर तेथी सा सूत्रधारी, तोची तारी अथवा मारी, वही मारता है वही तारता है। कार्यकारी तो एक, वही कार्य करने वाला है। जिसका ये निश्चय होता है ना भाई कि मेरी जिंदगी में जो भी होगा भगवान की इच्छा से ही होगा, उसके जीवन का विकास होने लगता है, उसके भक्ति का विकास होने लगता है। सोचो, मान लो, निश्चय कर लो कि दुख आया ये भी भगवान की इच्छा से आया है। बस भगवान दुख देना नहीं चाहता मुझे, लेकिन भगवान की इच्छा है कि ये दुख मेरे पास आए, मेरे भले के लिए कुछ कुछ भी है भगवान ने दिया हुआ है, स्वीकार है। भगवान को पूछना नहीं क्यों भेजा है दुख, कभी नहीं, कभी पूछना नहीं। भगवान को बताना कि मुझे मालूम है मेरे किस प्रारब्धवश से दुख आया है, लेकिन तेरी इच्छा से आया, तेरी इच्छा से ही दूर होगा, मुझे बस तू तू चाहिए। कोई विरागी बनने की आवश्यकता नहीं, मुनि सन्यासी बनने की आवश्यकता नहीं, राख फांसने की आवश्यकता नहीं। घर संसार में रहकर भी ये बात सोचो तो दुख अपने आप पिघलने लगेंगे, दूर होते दिखेंगे आपको। लेकिन उस पर दृढ़ विश्वास रखना और कभी भी कोसना नहीं, पूछना नहीं क्यों भेजा है दुख मुझे। भेजा है तो सहन करने की ताकत भी तू ही देना भगवान। दूर नहीं करना चाहता है तो ना कर, अगर दूर करना चाहता है तो बहुत अच्छी बात है मेरे लिए, मैं तुझे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि दूर कर। अगर तू चाहता है कि दूर ना हो, मेरा संकट हो, मेरे को संकट सहने की ताकत दे दे, कम से कम तू उतना तो कर सकता है। मांगो, मांग कर देखो। मांगना है भाई तो उस भगवान से मांगो, भिखारी की तरफ किसी आदमी से मांग तो क्यों फिरते हो, उस भगवान से मांगो। वो बाप है तुम्हारा, माँ है तुम्हारी, वहां तुम कभी भिखारी नहीं बनते उसके पास मांगने से। और मांगना क्या है तो उचित मांगो। हे माँ भगवती राधा, हे भगवान, मेरी जिंदगी में बुरी क्रिया हो या भली हो, मेरा अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन तेरी इच्छा से हो, मेरी इच्छा से कुछ भी ना हो मेरी जिंदगी।